हेलो फ्रेंड्स, अगर आप चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का टाइपिंग टेस्ट देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो गाइस, जो टाइपिंग टेस्ट 21 से 23 मार्च 2020 के बीच में होने वाले थे उसे कोविड-19 के चलते चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन ने टिल फर्दर ऑर्डर्स तक पोस्टपोन कर दिया है। तो क्या इसकी एक्सपेक्टेड न्यू डेट निकल कर आएगी, इसी के ऊपर आज की है हमारी वीडियो। मैं रवि मेहरा इस चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। तो साथ ही साथ अगर चैनल पे न्यू है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को दबा दीजिए। तो गाइस, इसकी क्या डेट निकलेगी इसको देखते हैं। आज का ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 19 मार्च 2020 का एक लेटर है जिसमें प्रिवेंटिव मेजर्स लिए गए हैं कोविड-19 को स्प्रेड न हो इसके लिए फॉर द डिपार्टमेंट्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ये जो मेजर्स रहेंगे 4 अप्रैल 2020 तक इफेक्ट में रहेंगे और इसके बाद भी अगर कोई ऑर्डर आता है तो इन मेजर्स को इफेक्ट में बढ़ाया जा सकता है। तो गाइस, मेरा मानना यह है 4 अप्रैल तक तो कोई भी नोटिफिकेशन आपकी साइट पे इस टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड अपलोड नहीं होगी, क्योंकि उसके बाद इन्होंने कंडक्ट कराना है। अब गाइस, क्या होगा, मान लेते हैं ये 10 से 12 अप्रैल के बीच में आपकी कोई भी नोटिफिकेशन डालेंगे साइट पे तो कम से कम आपको 7 से 8 दिन का टाइम जरूर देंगे। ये बताएंगे कि आज से 7 दिन बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो 20 अप्रैल 2020 के बाद ही आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट होगा। और आज से अगर आप दिन देखते हो तो कम से कम आपके पास 30 से 32 दिन हैं। तो गाइस, इतना टाइम बहुत होता है अपनी स्पीड को इंप्रूव करने के लिए और इंप्रूव स्पीड को बेस्ट स्पीड बनाने के लिए। तो गाइस, ये न्यूज हो सकता है किसी के लिए अच्छी ना हो, क्योंकि जो कैंडिडेट्स 15 तारीख को टाइपिंग टेस्ट देकर आए हैं उनके लिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा अनफेयर सा है। पर फिलहाल जितने भी कैंडिडेट्स जिनका भी स्कोर कार्ड अच्छा है और वो इस जॉब में सिर्फ इसलिए सेलेक्ट नहीं हो पा रहे थे क्योंकि उनकी टाइपिंग स्पीड अच्छी नहीं थी, तो फिलहाल उनके पास एक शानदार मौका है। तो गाइस, अपनी स्पीड को इंक्रीज करें, साथ ही साथ इतने दिन आपको मिले हैं, किस्मत ने आपको दिन दिए हैं, इनका फायदा उठाएं। और टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड स्टिल कोई भी डाउट है तो कमेंट करिए वीडियो पर, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। तो होप यू एंजॉय द वीडियो। जय हिंद।